दोस्तों, इस मजेदार पहेली का उत्तर केवल कुछ बुद्धिमान लोग ही दे सकते हैं। जिसको भी इसका उत्तर पता चल गया हो वो कमेंट में अपना उत्तर लिख दे ताकि हमें पता चले कि किसने सही उत्तर दिया है। और ऐसे ही मजेदार प्रश्न हल करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।